अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तौसीफ़ गिशकोरी। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। क्रिकेट की दुनिया में दिलचस्प और हैरानकुन वाक़यात आम होते हैं, लेकिन कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जो हरीफ के लिए सुबकी और बाकी सब के लिए तफरीह का बाइस बन जाती हैं। आज हम ऐसे ही एक दिलचस्प और मुज़हका खेज़ वाक़े की बात करेंगे जो पेश आया भारतीय शहर कटक में, और जहां भारत और इंग्लैंड के दरमियान दूसरे वनडे मैच के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि पूरे मैदान में अंधेरा छा गया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं भारतीय स्टेडियम की नाक़िस इंतज़ामिया और फ्लड लाइट्स की नाकामी के बारे में। ये वाक़या पेश आया बाराबाती स्टेडियम में, जहां इंग्लैंड और भारत के दरमियान ज़बरदस्त मुकाबला जारी था। इंग्लैंड ने 305 रन्स का हदफ भारत को दिया और सबकी नज़रें इस हाई स्कोरिंग मैच पर जमी हुई थीं। लेकिन जनाब, जब दूसरी इनिंग्स का 7वां ओवर चल रहा था, अचानक स्टेडियम की एक फ्लड लाइट बंद हो गई। पहले तो सबने सोचा ये एक मामूली तकनीकी ख़राबी है, लेकिन चंद लम्हों बाद पूरा स्टेडियम अंधेरे में डूब गया। अंधेरा छाने के बाद मैदान में मौजूद शायकीन बेचैनी में मुब्तला हो गए और कुछ ने अपने मोबाइल फ़ोन्स की फ्लैश लाइट्स जलाकर माहौल को रोशन करने की कोशिश की। लेकिन भाई, मोबाइल की फ्लैश लाइट से कोई वनडे मैच नहीं चलाया जा सकता। इसी दौरान बदनज़मी भी देखने को मिली और जब तमाशाई काबू से बाहर होने लगे तो पुलिस ने हालात संभालने के लिए लाठीचार्ज कर दिया। अब आते हैं भारतीय क्रिकेट बोर्ड और स्टेडियम इंतज़ामिया की वजाहत की तरफ। जनाब, उन्होंने वजाहत दी कि फ़्लड लाइट्स के जनरेटर में तकनीकी ख़राबी आ गई थी और जब उन्होंने बैकअप जनरेटर ऑन करने की कोशिश की तो कनेक्शन शिफ्ट करने में 35 मिनट लग गए। यानी कि 5 दिन से लाइट्स टेस्ट हो रही थीं, लेकिन जैसे ही असल इम्तिहान का वक्त आया तो जनरेटर ने भी हाथ खड़े कर दिए। ये वही भारत है जो पाकिस्तान के नौ तामीर शुदा कज़ाफ़ी स्टेडियम का मजाक उड़ाने में पेश था, लेकिन अब अपनी नाक़िस इंतज़ामी सलाहियतों के सबब पूरी दुनिया में मजाक का निशाना बन गया। इंटरनेशनल मीडिया ने भी इस वाक़े को उजागर किया और भारतीय क्रिकेट बोर्ड की इंतज़ामी सलाहियतों पर सवालिया निशान लगा दिया। ट्विटर पर भी दिलचस्प तबसरे किए गए और मीम्स की बारिश हो गई। नाजरीन, ये थी भारतीय क्रिकेट बोर्ड की इंतज़ामी सलाहियतों की एक झलक। याद रहे कि ये वही भारत है जो पाकिस्तान के स्टेडियम्स को लेकर बड़े बड़े दावे करता था, लेकिन अपने ही मैदान में अब बुनियादी सहूलियात बरकरार नहीं रख सका। क्रिकेट एक ऐसा बड़ा खेल है और इसकी कामयाबी सिर्फ खिलाड़ियों पर ही नहीं बल्कि इंतज़ामिया की कारकर्दगी पर भी मुनहसर होती है। आज के ब्लॉग में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट्स में अपनी राय दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तो सिर्फ गिशकोरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।